Hello students, welcome back to my class Birds of Wisdom. So let us continue our story that we left in last session. A pinch of snuff that has been authored by Manohar Malgaonkar. So in this story, story as you know is a very humorous one, and the protagonist of the story, who is Nanu Kaka or Mama Ji, maternal uncle of the author, is a very witty and humorous person, and he is very smart also. To accomplish his any task, he tries different kinds of tricks, and anyhow he tries to complete his work. So here he has come to Delhi, actually to his sister's home. Basically he has come to Delhi to meet a minister, and he is staying here in his sister's home. So he goes to visit a minister. He actually went to visit a minister with his nephew, who is the author himself. And when he was not able to meet the minister, and in fact means he got the appointment, but he got the appointment after 2 or 3 days. So now he is actually very much worried, because he doesn't want to live for many days in the in Delhi. So that is why only now he tries different types of tricks to anyhow meet the minister within a day. So let us start our class, Birds of Wisdom. A garnish yellow sports car flashed past us, blaring its horn in an uninterrupted blast, and a young man at the wheel waved his hand at me. "What a huge man!" "Who was that?" Nanu Kaka asked. "Chap called Rati Ram works in the same ministry as mine." "I see." "There was some talk about his going as trade commissioner to Hazrat Barkat Ali, you know, the ambassador. But they say it is all of now," I said, "just to make conservation." Now what happens when the author with his uncle returning from the office of minister, and when he got appointment after 2 days, and when they were returning to their home, actually suddenly they noticed a car. Author is saying a garnish means very pretty, very beautiful yellow sports car thi wahan par, aur achanak se wo unke samne se guzri. Author bolte hain ki maine kya dekha ki उस कार में, यानी कि व्हील वेव्ड हिज हैंड एट मी, मैन एट व्हील मीन्स द पर्सन हु वॉज सिटिंग इन द कार, ही एक्चुअली वेव्ड टू द ऑथर, एंड बिफोर दैट ही वॉज ब्लेयरिंग हिज हॉर्न इन एन अनइंटरप्टेड ब्लास्ट, यानी कॉन्टीन्यूसली वो हॉर्न बजाया जा रहा था, बिल्कुल रुक नहीं रहा था. और फिर वहाँ से जहाँ से गुजरा तो ऑथर को हैंड वेव करने लगा. "What a rude man! Who was that?" Nanu Kaka asked. Nanu Kaka बोले, कितना बदतमीज इंसान है. कौन ये? "Chap called Rati Ram works in the same ministry as mine." "I see." तो author बोले, ये जो लड़का है इसका नाम रति राम है, और ये सेम मिनिस्ट्री में काम करता है जहाँ पर मैं काम करता हूँ. तो इस पर उसके अंकल रिप्लाई करते हैं, अच्छा तो ये बात है. About his going as trade commissioner to Hazrat Barkat Ali, you know, the ambassador, but they say it is off now, I said, just to make conservation. Then the author informed to his uncle that the boy is called Rati Ram, and he works in the same ministry where he used to work. And then the maternal uncle of the author replies, "I see." "Achha, ye baat hai." "There was some talk." Uske baad there was some talk, and the author bata rahe hain ki maine suna hai ki ye jo Rati Ram hai as a trade commissioner, Hazrat Barkat Ali jo ki ambassador hai,
उनसे मिलने जा रहा था, लेकिन जाने के अचानक से हुआ कि बट दे से इट इज ऑफ और नाउ कि बात जो है वो टल गई, बात जो है आई गई हो गई और कुछ पता नहीं क्या हुआ। आई सेड जस्ट टू मेक कंजर्वेशन। उसके बाद यानी वो जो लाइन ये बोल रहे हैं आई जस्ट टू से इट इज ऑल ऑफ नाउ, यानी कि कंजर्वेशन जैसे बचाव के सेंस में, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कंजर्वेशन? कंजर्वेशन इज एक्चुअली प्रिवेंशन ऑफ वेस्टफुल यूज ऑफ रिसोर्स। Wasteful use of resource. Okay. यानी क्या मीनिंग हुआ कि अब अचानक से ऑथर को ध्यान आ गया कि जैसे कि उसके मामा जी हैं वो बार बार उसे बात कर रहे थे कि कैसे भी बात करो, मिनिस्टर से मेरी मुलाकात हो जाए और जल्दी से जल्दी हो जाए। तो उसको थोड़ा सा डर लगा, उसको लगा कि अगर मेरे मामा जी को पता चल गया कि मैं इतने अच्छे लोगों से मेरी जान पहचान है तो क्या है, वो मुझे बार बार मुझे बोलेंगे कि अपनी कोई जुगाड़ लगाओ इन लोगों से मिलने की। तो इसलिए मैंने क्या है प्रिवेंशन ऑफ वेस्टफुल यूज ऑफ रिसोर्सेस, यानी कि मैंने सोचा मेरी जो थोड़ी बहुत जान पहचान है वो बेकार नहीं चली जाए, इसी वजह से मैंने उसको बीच बचाव करते हुए मैंने अचानक से बात को टाल दिया, यानी मेरे मुंह से ऐसा निकल गया कि ये जो बॉय है ये ट्रेड कमिश्नर के रूप में हजरत बरकत अली से मिलने जा रहा था जो कि एम्बेसडर है, एम्बेसडर है और ये जो बॉय है वो मेरी ही मेरी ही जो मिनिस्ट्री है वहीं पर काम करता है, तो इस वजह से मैंने इस बात को टाल दिया। I want to get sent out on one of these foreign assignments, नानू काका asked. तो इस पर नानू काका ने मुझे बोला कि तुम अभी तो वहीं पर काम करते हो, तुम sent out, what is the meaning of sent out, to send mail or to mail? यानी actually this word send out has a number of meanings. Okay. But here the meaning of send out is to mail or we can say so, to make a source of mail करना या फिर कहना चाहिए जुगाड़ लगाना। तो author के मामा जी बोल रहे हैं कि तुम foreign ministry में जुगाड़ क्यों नहीं लगाते हो, तुम भी तो वहां पर जा सकते हो जॉब के लिए। तो इस पर author क्या reply करते हैं, to send out on a foreign assignment is the same category as getting an interview with a minister uncle. I said somewhat unkindly. It takes pull. Ratiram is the son of Sohanlal. Ratiram, the party boss in Delhi. तो मुझे थोड़ी सी इरिटेशन हुई, गुस्सा आया और मैंने नाना जी को थोड़ा सा अनकाइंडली होकर के रिप्लाई किया। क्या रिप्लाई किया? To get sent on a foreign assignment, यानी foreign assignment के लिए मैं जुगाड़ लगाऊं, ये बिल्कुल भी संभव नहीं है। आपको पता भी है कि अगर इस तरीके की दुआ लगाना जो है वो अपने आप में किसी मिनिस्टर से मिलने से कम नहीं है। इट टेक्स पुल, और थोड़ी ना थोड़ी कैसे भी किसी ना किसी से जान पहचान चाहिए, कोई ना कोई अच्छी सी रिसोर्स या सोर्स होनी चाहिए, तब जाकर के ऐसे काम होते हैं। और ये रतिराम इज द सन ऑफ सोहन लाल रतिराम, और रतिराम तो सोहन लाल रतिराम का बेटा है जो कि पार्टी बॉस है दिल्ली का, यानी कि दिल्ली में उसका उठना बैठना है, वो एक बहुत ही अच्छा खासा पॉलिटिशियन है और उसका अच्छा खासा दिल्ली में उठना बैठना है, बड़े बड़े लोगों से मिलना जुलना है, तो इसकी तो बहुत अच्छी जान पहचान है, पर मेरी क्या जान पहचान है? नानू काका सेट अप विद अ जर्क, व्हाट वाज दैट, व्हाट डिड यू से, सोहन लाल रतिराम सन? How extraordinary. Well, he leaned back in his seat and stared at me for a long time. Now, let me see. You have got a close collar, Jodhpur port, haven't you? Good. And you can tie a turban? No. Well, I have to put it on you. Although I am no expert, this tie and collar business is no good these days. Let's go home. After you have changed, we will go and see him. उसके बाद नानू काका जो है वो आते हैं, वो गाड़ी में बैठ जाते हैं विद अ जर्क, जर्क मींस शॉट, यानी कि झटके से। नानू काका झटके से गाड़ी में बैठ जाते हैं और फिर बोलते हैं, द
रतिराम का बेटा है, ये बच्चा जो है ये रतिराम का बेटा है, बड़ी अजीब सी बात है। खैर फिर वो लीन्ड बैक, चुप करके आराम से सीट पर बैठ जाते हैं। एंड देन ही स्टेयर्ड एट मी फॉर अ लॉन्ग टाइम, स्टेयर मींस गेज्ड, यानी उस समय तक मुझे ध्यान से देखने लगे और फिर मुझे कहने लगे, अच्छा ये तो बताओ ये तुम्हारे पास जोधपुरी क्लोज कॉलर कोट है या नहीं है? गुड, हैवंट यू? नहीं है। गुड, एंड कैन यू टाई अ टर्बन, मतलब तुम्हारे पास होना चाहिए, इस तरह से बोल रहे हैं। अच्छा ये बताओ तुमको टर्बन बांधना आती है, पगड़ी बांधना आती है? नो, मेरे ख्याल से नहीं आती है। कोई बात नहीं, मैं तुम्हें बांध लूंगा, हालांकि मैं उतना एक्सपर्ट तो नहीं हूँ, पर फिर भी मैं तुम्हें पगड़ी बांध लूंगा। ये टाई कॉलर बिजनेस जो है ना आजकल अच्छी चीजें नहीं है। चलो कोई बात नहीं, हम घर चलते हैं, उसके बाद तुम्हारे ड्रेसअप चेंज करते हैं, उसके बाद हम चलते हैं उनसे मिलने। सी हूँ, किससे मिलने? बाय लाला सोहन लाल, ऑफ कोर्स। किससे क्या? सोहन लाला सोहन लाल से मिलने जाएंगे, और क्या? डू यू नो हिम एट ऑल, क्या आप जानते हैं उनको? ऑफ कोर्स नॉट, नानू काका सैड, नानू काका ने कहा नहीं नहीं जानते हैं हम। आई चेंज इनटू, उसके बाद हम घर पर आए, मैंने अपने कोट को चेंज किया। एंड अंकल नानू काका टाई ह्यूज और टर्बन राउंड माय हेड, एक्ट एज दो यू वर माय अ सॉर्ट ऑफ एबीसी कॉशन यू एज वी स्टार्टेड फॉर लालास हाउस। उसके बाद हमने मम्मी ड्रेसअप चेंज किया, नानू काका ने मुझे ऑरेंज कलर की बड़ी सी पगड़ी पहना दी, और उसके बाद उन्होंने मुझे कॉशन मीन्स अलर्ट, मुझे यानी कॉशन, उन्होंने मुझे अलर्ट किया कि तुम ध्यान रखना, सबके सामने ऐसे बिहेव करना जैसे कि तुम मेरे एडीसी हो। वी स्टार्टेड फॉर लाला सोहन लाल हाउस, ठीक है। तो इस तरीके से वो वहां के लिए निकल जाते हैं, ठीक है। उसको समझाते हैं कि मतलब कि मेरे कोई छोटे मोटे सेक्रेटरी हो, इस तरीके से बिहेव करना, ध्यान रखना। सेक्रेटरी इन स्पॉटलेस वाइट क्लोथ्स रिसीव्ड अस एंड शोड अस इनटू अ कूल वाइट रूम बिफोर ही आस्क्ड आवर बिजनेस वेरी पोलाइटली। सेक्रेटरी जो थे, यानी हम लोग सोहन लाल जी के घर पहुंचे और उनके जो सेक्रेटरी थे वो बाहर निकल के आए, बिल्कुल वाइट कलर के स्पॉटलेस बिल्कुल कपड़े थे, चमचमाते वाइट कलर कपड़े थे, और वो आए हमारे पास और हमको रिसीव किया। उन्होंने हमसे पहले बिल्कुल भी नहीं पूछा कि एक्चुअली हम किस काम से आए हैं, और बहुत ही पोलाइटली हमको अंदर एक कूल वाइट कलर का, पूरी तरीके से वाइट कलर था, वहां पर हमको लेकर और वहां पर बिठाया। Just dropped in, Nanu Kaka said casually. I had come to Delhi for the Zamindar's convention. A rather unofficial gathering, you know, since we Zamindars are not exactly popular these days. VP has also sent a cable. He wants to see me, but he is not coming from Washington until tomorrow. I thought I might as well see Lala ji and tell him what arrangements we the Zamindars have made for the agricultural vote. So just dropped in, what is the meaning of dropped in? To pay an unexpected visit, a sudden visit we can say. Okay, to pay an unexpected visit. तो नानू काका ऐसे ही बोले नॉर्मली कि बस हम अचानक से ही आए हैं, ये अनएक्सपेक्टेड विजिट है। हम एक्चुअली में दिल्ली, ये जो ज़मींदारों की जो कन्वेंशन यानी कि मीटिंग होने जा रही है, मीटिंग जो होने जा रही है उसमें पार्टिसिपेट करने आए थे, ये बस छोटी सी एक अनऑफिशियल गैदरिंग थी। हालांकि आपको तो पता ही है आजकल जो जमींदार वगैरह वगैरह को पूछता ही कौन है, पहले की बात थी लोग इतना रिस्पेक्ट करते थे जमींदार लोगों को, पर आजकल कौन पूछता है। वाइस प्रेसिडेंट जो है उन्होंने भी मुझे केबल यानी कि उन्होंने मुझे तार या टेलीग्राम भेजा था, और वो भी मुझसे मिलना चाहते थे,
बट ही इज नॉट कमिंग फ्रॉम वॉशिंगटन अंटिल टुमारो, लेकिन कल तक वो अभी वॉशिंगटन से नहीं लौट पाएंगे। तो मैंने सोचा कि कोई बात नहीं, मैं लाला जी से पर्सनली मिल लेता हूँ, तब तक बाकी के जो भी अरेंजमेंट है वो क्या करने हैं, और हम जमींदारों को जो एग्रीकल्चरल बोर्ड जो है उसके बारे में आगे क्या करना है, ये सारी बात करने के लिए मैं सोहन लाल जी से मिलने आया हूँ। नानू का सॉर्ट ऑफ ट्रेड ऑफ एंड आई कुड सी ही वॉज नॉट रियली मेकिंग एन इम्प्रेशन ऑन द सेक्रेटरी हु वॉज जस्ट बीइंग पोलाइट एंड प्लेइंग इट सेफ। अब क्या हुआ, ट्रेड ऑफ, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ट्रेड ऑफ? ट्रेड ऑफ इज समथिंग लाइक यू कैन से वॉइस, अ वॉइस दैट गेट्स फेंटर एंड फेंटर। यानी कि देखिए कभी कभी क्या होता है, कोई इंसान जो होता है बहुत ज्यादा अपना इंप्रेशन दिखाने के लिए बड़े कॉन्फिडेंस से बात करता है, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं बीच बीच में थोड़ा सा उसका जब कॉन्फिडेंस लूज होने लगता है तो उसकी आवाज जो है धीरे धीरे होने लगती है, ठीक है। तो अब नानू काका इतना सारा झूठ बोल रहे थे, तो मैंने नोटिस किया कि धीरे धीरे उनकी जो आवाज थी वो धीमी होती गई, जिसकी वजह से वो उतना अच्छा खासा सेक्रेटरी पर इम्प्रेशन नहीं बना पा रहे थे, जो कि अभी भी बड़े ही पोलाइट तरीके से उनकी सब बातें सुन रहे थे, उनको झेल रहे थे। हालांकि ही वॉज ऑल्सो प्लेइंग इट सेफ, यानी कि वो भी अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है, प्लेइंग इट सेफ यानी कि वो उनके मन में भी कुछ चल रहा था और वो क्लियरली बता नहीं रहे थे, अपने आप को बहुत ही सेफ रखने की कोशिश कर रहे थे। आई हैव टू सी वेदर लाला जी इज फ्री, द सेक्रेटरी सैड, ही सेल्डम सीज आवर विजिटर्स विदाउट अ प्रीवियस अपॉइंटमेंट। तो बड़े ही स्मार्ट तरीके से वो भी एक तरह से झूठ बोल रहे थे। वो क्या बोल रहे थे कि अच्छा ठीक है देखते हैं हम, वैसे तो जो लाला जी हैं आई विल हैव टू सी, मतलब मुझे लाला जी से पूछना पड़ेगा कि वो फ्री है भी नहीं है, क्योंकि वो नॉर्मली सेल्डम सीज आवर विजिटर्स, यानी कि वो नॉर्मली जो न्यू विजिटर्स होते हैं उनसे बिना प्रीवियस अपॉइंटमेंट के मिलते नहीं है। लाला जी मस्ट हैव बीन फ्री बिकॉज फ्रॉम द एडजॉइनिंग रूम ही कुड जस्ट हियर द अनहरीड गर्गल ऑफ द हुक्का एंड देन ही कुड हियर द ऊंची सेक्रेटरी टॉकिंग टू हिम। उसके बाद जो सेक्रेटरी थे उनको ऐसा कह करके चले गए कि अच्छा ठीक है मुझे अंदर जाकर के देखने दो कि लाला जी फ्री है भी कि नहीं है, क्योंकि वो प्रीवियस अपॉइंटमेंट के बिना मिलते नहीं है। लाला जी मस्ट हैव बीन फ्री। तो अब क्या हुआ, हम लोग सोचने लगे, हम लोगों का जैसे कि दिमाग गया, हमारा ध्यान गया, तो हमने क्या नोटिस किया कि लाला जी जो है, जो ये जो सेक्रेटरी है वो झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि लाला जी जो है पास ही के जो एडजॉइनिंग रूम है, पास ही का जो क्लोजिंग रूम है, क्लोजेस्ट रूम है जहां पर हम खड़े थे, पास ही के रूम जो है वहां पर अनहरीड गर्गल ऑफ हुक्का, यानी हुक्का हुक्के की गर्गलिंग की सुर सुर की आवाज आ रही है, और वो भी बहुत ही अनहरीडली, यानी कि अगर वो वास्तव में जल्दी में होते तो हुक्के को पीने की जो आवाज होती, वो सिप करने की जो भी आवाज होती क्या होती, वो बहुत ही तेज चल रही होती, लेकिन वो ऐसा लग रहा था कि वो जो है बहुत ही रिलैक्स्ड है, वहां पर आराम से बैठे हैं और हम बहुत ही आराम से आसानी से ऊटी सेक्रेटरी मीन्स अरोगेंट सेक्रेटरी, ऊटी मीन्स अरोगेंट, यानी वो जो अरोगेंट सा दिखने वाला सेक्रेटरी था, हमने उसकी भी वहां पर आवाजें सुनी। What day is it today? नानू काका आस्क मी। अब यहाँ से ड्रामा शुरू हो जाता है ऑथर के नानू काका का, कि किस तरीके से अब वो जो सोहन लाल जिससे वो मिलने आ रहे हैं, कि जब वो ये देखते हैं कि वो उनसे मिलने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, तो अब यहाँ पर कुछ चीजें ऐसे शो ऑफ करने की वो कोशिश कर रहे हैं कि ताकि सोहन लाल जो है उनसे आराम से मिल लें। What day is it today? आज कौन सा दिन है? नानू काका आस्क मी। नानू काका ने मुझसे पूछा कि आज दिन कौन सा है, और जोर जोर से चिल्ला चिल्ला के बोलने लगे ताकि उन लोगों के कान तक हमारी सारी आवाजें जाएं।
I thought he was speaking in an unusually loud voice. Tuesday, I told him. और जैसा कि मैंने नोटिस किया वो unusually जानबूझकर जोर जोर से आवाज में बोल रहे थे. फिर मैंने भी उनको reply किया Tuesday. आज तो Tuesday है. Oh, only Tuesday. And to think that on Sunday I was in Beirut. Amazing, isn't it? I swallowed hard. Amazing, I agreed. अच्छा तो आज Tuesday हो भी गया. कितनी अजीब बात है ना. अभी इसी संडे को मैं बैरूत में था. कितनी अजीब बात है ना कि ट्यूजडे यानी कि दो दिन बीत भी गए. अब जब मैंने जैसे ही ऑर्डर बोल रहे हैं जैसे ही मैंने सुना तो मुझे बड़ा ही अजीब लगा कि नाना जी सॉरी मामा जी बोल क्या रहे हैं. आई स्वॉलोड हार्ड मैंने बड़ी ही मुश्किल से मैं डाइजेस्ट कर पाया उन्होंने जो कुछ भी बोला. एंड इफ आई हैड लिसन्ड टू हजरत आई वुड स्टिल बी अब्रॉड. Old HP was just time to drag me to the foreign minister. और अगर मैंने उस वक्त हजरत की बात मान ली होती तो अभी भी मैं अब्रॉड ही विदेश में बैठा होता और वो बेचारा ओल्ड HP यानी हजरत बरकत अभी के लिए वर्ड यूज कर रहे हैं अप्रिमेशन. और वो बेचारा जो HP जो है वो तो मतलब कि वो मुझे एनी हाउ ही वॉन्टेड टू मेक बी फॉरन मिनिस्टर. वो मुझे फॉरन मिनिस्टर बनाना चाहता था. The steady gurgling of hookah in the next room had suddenly stopped. पासी के रूम में जो हुक्का हुक्के की जो गर्गलिंग की आवाज आ रही थी अचानक से स्टॉप हो गई. What did you say? नानू काका asked. Although I hadn't even opened my mouth. Why didn't I stay back? You know how it was with HB the last time when he was in Geneva. Got me involved in the cotton talks. Besides from Bombay, SK had been sending me cable after cable. तो उसके बाद जो है नानू काका फिर से ड्रामा करने लगे. वो कहने लगे कि क्या तुमने क्या कहा कि मैं वहां पर क्यों नहीं रुका. अब ऑथर ये बोल रहे हैं कि मैंने तो अपना मुंह भी नहीं खोला था. मैंने तो कुछ बोला भी नहीं था. नानू काका से ड्रामा करने लगे और से कहने लगे अच्छा क्या बोला कि वहां पर रुका नहीं. हाँ मैं क्यों नहीं रुका तुम्हें तो पता है ना HB जो है वो लास्ट टाइम जब वो जिनेवा में थे तो वो किस तरीके से बातें कर रहे थे. गॉट मी इन्वॉल्व इन कॉटन टॉक्स बिसाइड फ्रॉम बॉम्बे SK हैड बीन सेंडिंग. मतलब कितना मतलब ये बहुत ही प्यार से मुझसे बार बार बात कर रहे थे. मुझे मनाने की कोशिश कर रहे थे कि मैं कैसे भी करके फॉरेन मिनिस्टर बन जाऊं. और SK तो बार बार एक के बाद एक केबल किए जा रहा था. That was the moment Lala Sohanlal Ratiram came waddling out of the inner room with the secretary at his heels. And from then on, everything was smoothed in serene courtesy of the seasoned political campaigner. As soon as the introductions were over, the secretary was sent bustling off to order coffee and sweet meats and pan. That was the moment Lala Sohanlal Ratiram came waddling. तो ये वो पल था जब एक्चुअली लाला सोहनलाल और उसके सेक्रेटरी के कान में जैसे ही ये बात पड़ी दे केम वेटलिंग. वेटलिंग मीन्स स्ट्रॉलिंग. स्ट्रॉलिंग एक्चुअली दिस इज़ अ काइंड ऑफ मूवमेंट ऑफ डक्स. एज डक्स फ्लोट्स ऑन द वाटर ठीक है तो उनके मूवमेंट को एक्चुअली वेटलिंग बोलते हैं. तो यहाँ पर क्या है लड़खड़ाते हुए यानी कि जो सोहनलाल थे वो लड़खड़ाते हुए अपने अंदर रूम के अंदर से बाहर निकले और पीछे पीछे उनके जो सेक्रेटरी थे वो भी भागते हुए आए. एंड फ्रॉम देन ऑन एवरीथिंग वॉज स्मूदर्ड इन सैक्रीन कर्टसी ऑफ द सीजन्ड पॉलिटिकल कैंपेनर. और उसके बाद सैक्रीन कर्टसी. सैक्रीन कर्टसी means you can say sugary courtesy. You know saccharine is actually the extract of sugar. तो जैसे कि बड़े ही मीठी मीठी बातों में यानी अभी तक तो वो लोग के attitude दिखा रहे थे उनसे मिलने के लिए लेकिन वो सारे के सारे जो लोग थे अचानक से चेंज हो गए. बहुत ही मीठी मीठी बातें करने लगे जैसे कि नॉर्मली सीजनल पॉलिटिशियंस करते हैं अपने कैंपेन में ठीक है. एंड एज सून एज The introduction was over. The secretary was sent bustling off in order coffee and sweet meats and pan.
Scent bustling off. Now again, scent of, as I told you, scent of is having different meanings. तो यहाँ पर meaning क्या है? To order in a scolding tone, you can say, यानी किसी को डांटते हुए, ठीक है. तो अब क्या हुआ, वो अपने सेक्रेटरी को डांटने लगे कि देखो मेहमान लोग आए हैं और तुमने ध्यान भी नहीं दिया है, तुमने उनको कुछ खिलाया पिलाया है भी कि नहीं है, और जोर जोर से उनको डांट रहे हैं, जाओ कॉफ़ी लेकर के आओ, स्वीट्स लेकर आओ, पान लेकर के आओ. ओके, सो दिस पार्ट गार्डेडली अबाउट जमींदार्स एंड वोट्स and the weather for a few minutes before coming to brass tacks. I hear you know Hazrat Barkat Ali well, Sohan Lal said with an integrated grin. Now, integrated grin. What is the meaning of integrated grin? Flattering smile. Flattering smile. So you must have noticed the people who do flattery, they give a very special kind of smile. Grin means, what is the meaning of grin? Grin actually is the smile when a person smile by showing teeth. ठीक है, तो बड़े ही मुस्कुराते हुए और चापलूसी भरे अंदाज में वो आते हैं और मुस्कुराते हुए उसे पूछते हैं. Disgust. Spartan का meaning क्या होता है actually? Disgust. They spartan guardedly about zamindars. तो मेन मुद्दे की बात पर आने से पहले जो जमींदार जो सोहन लाल थे वो घुमा फिरा करके बात करने लगे. ही डिस्कस्ड गार्डेडली अबाउट. पहले तो उन लोगों ने जमींदार जो लोग हैं उन लोगों को अब तरह से उनके फेवर में बात की, उनको गार्डेडली यानी उनके फेवर में बात की, फिर वोटिंग की बात की, वोटर्स की बात की, फिर मौसम की बात करने लगे, और फिर वो घुमा फिरा करके मेन पॉइंट पर आए, मेन मुद्दे की बात पर आए. ब्रास टेक्स यानी कि मेन पॉइंट और मेन कोर्स ऑफ टॉकिंग. ओके, तो मेन मुद्दे की उन्होंने डायरेक्टली उनको बात करना ठीक नहीं लग रहा था, इसलिए घुमा फिरा करके वो बात करने लगे. और फिर उसके बाद वो बोले, आई हियर यू नो, जैसा कि मैंने सुना, शायद आप हजरत बरकत अली को अच्छे से जानते हो. वेल, ओ ओल्ड एच बी, हाउ डिड यू नो आई नो एच बी? एक्चुअली वी वर एट स्कूल टुगेदर ऑलवेज. Regarded me as a sort of elder brother, rather touching really. Even today he seldom takes a big decision without consulting me. When the PM offered him the embassy, who do you think had to make up HP's mind for him? You. That's right, me. Good old HP. तो इस पर मामा जी बोले कि ओ वो ओल्ड HP, तुमको कैसे पता कि मैं उसे जानता हूँ? एक्चुअली वो मेरा स्कूल फ्रेंड है, हम लोग साथ ही पढ़े हैं, और मुझे वो अपने बड़े भाई के समान मानता है. रैदर टचिंग यानी कि इट इज़ रियली वेरी इमोशनल दैट ही स्टिल रिस्पेक्ट्स मी. ही सेज दैट ही सेल्डम टेक्स अ बिग डिसीजन विदाउट कंसल्टिंग मी, यानी वो बड़े से बड़े डिसीजन भी जब लेता है तो मुझसे पूछे बिना कोई काम नहीं करता है. क्या तुमको पता है जब पीएम ने उसको एम्बेसी का ऑर्डर ऑफर दिया था तो पता है उसने किससे पूछा? हु डू यू थिंक हैड टू मेक अप एचपीस माइंड फॉर हिम? तो क्या तुमको पता है कि उसने किससे ठला ली थी, यानी कि उसको किसने बनाया था वो पोस्ट एक्सेप्ट करने के लिए एम्बेसी की? ऑब्वियसली यू. दैट्स राइट, मी. गुड ओल्ड एच पी. तो अब क्या है कि वो जैसे कि जो सोहन लाल है वो उसकी चापलूसी कर रहे हैं तो उसको बड़े प्यार बोलते हैं. ऑब्वियसली यू. हाँ तुम. हा हा हा, लाफ्ड सोहन लाल, नाउ शोइंग ऑल हिज पान स्टेन्ड टीथ. इन दैट केस इट इज़ लकी डे दैट यू हैव कम टू माई हम्बल हाउस. वेरी लकी बिकॉज माई सन ही इज़ in the balance ministry here. He was going as trade commissioner of Hazrat Barkat Ali, but you know how there are wheels within wheels. Someone seems to have poisoned the ambassador's mind about my son.
about some transaction concerning AVQ property. Actually, it was a perfectly legitimate. He started laughing and then he shows his palm stained teeth. He अपने जो full of palm spotted teeth थे, उनको दिखाते हुए दो दोस्त हंसने लगे और फिर क्या बोलते हुए वही grinning smile में चापलूसी की smile में कहते हैं, फिर तो ये मेरे आज बहुत ही सौभाग्य की बात है कि आप मेरे करीब खाने में आए हैं, मेरे छोटे से घर में आए हैं। आपको पता है कि मेरा जो बेटा है वो एज अ ट्रेड कमिश्नर हजरत बरकत अली के पास मिलने जा रहा था, लेकिन एक के बाद एक प्रॉब्लम आती गई। बिल्स विद इन बिल्स का मीनिंग एक्चुअली क्या होता है कि व्हेन यू हैव अ प्रॉब्लम, नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स वन आफ्टर अनदर, ओके, a number of influences or reasons or actions which actually makes the problem more complicated, okay, yani ki ek ke baad ek problem aana, yani ki aise koi na koi actions hote jana, aise koi reactions hote jana, reasons aate jana, jiski wajah se kaam jo hai wo hamare atakte jate hain ek ke baad ek, to us situation ko hum bolte hain wheels within wheels, problems after problems keh sakte hain। तो एक के बाद एक प्रॉब्लम्स आने लगी। समवन सीम्स टू हैव पॉइजन्ड द एम्बेसडर्स माइंड अबाउट माय सन, बोलते हैं ऐसा लगता है कि किसी ने मेरे बेटे के खिलाफ एम्बेसडर के दिमाग में कोई जहर भर दिया है, और खासकर वो ट्रांजेक्शन एवेन्यू प्रॉपर्टी जो थी उसके ट्रांजेक्शन को लेकर थी, और जहां तक मैं जानता हूँ वो तो बिल्कुल लेजिटिमेट थी, बिल्कुल ही सही थी, बिल्कुल वैध थी। एवेक्यू प्रॉपर्टी एक्चुअली क्या होता है, दैट इज द लेफ्ट प्रॉपर्टी ड्यूरिंग माइग्रेशन। नानू काका वेव्ड अवे एनी फर्दर एक्सप्लेनेशन दैट शुड बी क्वाइट सिंपल, ही अनाउंस्ड, आई विल राइट एंड टेल एचबी टू डू इट, नो डोंट वरी एट ऑल, after all we are man in the public eye, must do things for one another, one good turn deserves another। अब यहाँ पर राइटर जो है वो क्या बता रहा है कि नानू काका ने अचानक से waved away means ignored, अचानक से बाकी सारी बातों को इग्नोर कर दिया और इसी पॉइंट को उन्होंने पकड़ लिया और क्या बोले कि अच्छा कोई बात नहीं, ये तो बहुत ही सिंपल सा मैटर है और कोई बात नहीं, तुम परेशान मत हो, मैं एचपी को लिखूंगा, वो मेरी बात जरूर सुनेगा, मेरी बात को जरूर मानेगा, और परेशान मत हो, वैसे भी हम लोग पब्लिक आए यानी कि पब्लिक फिगर हैं, हम लोगों को तो एक दूसरे की हेल्प करनी ही चाहिए, और वास्तव में वन गुड टर्न डिजर्व्स अनदर मीन्स अ फेवर शुड बी रिटर्न मीस, यानी कि हम लोगों को यदि आज मैं तुम्हारी मदद करूंगा तो नेचुरल सी बात है कल तुम मेरी मदद करोगे, है ना, तो ये तो एक कॉमन सी बात है कि मतलब छोटी सी बात है, मैं तुम्हारी ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व कर लूंगा। नानू काका ओपेंड हिज सिल्वर स्नफ बॉक्स एंड टुक अ पिंच, देन फ्लिकरिंग ऑन हिज अंगोछा ही कैजुअली मेंशन द नेम ऑफ वेलफेयर Minister. Now what happens? Again he takes out his snuff box and started smiling, and then he again flickering and tapping. Again उन्होंने अपना snuff box, silver snuff box निकाला और उससे क्या हुआ, तो कपिंच फिर से चुटकी की बरली और फिर उसको स्माइल करने लगे, फिर उसको टैप किया, उन्होंने भी अंगूठे से पूछा और जानबूझ करके उन्होंने वेलफेयर मिनिस्टर का नाम लिया या वेलफेयर मिनिस्टर की बात को छेड़ दिया। ओके, देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो सिल्वर स्नफ बॉक्स एंड टुका पिंच, यहाँ पर एक्चुअली व्हाट इज द टाइटल ऑफ द स्टोरी, अ पिंच ऑफ स्नफ। If you get the title of the story, what should be the answer? Actually, though there is no connection of a snuff in the whole of the story, but basically this snuff box and a pinch of snuff is connected directly with the main character of the story, protagonist of the story, who is Nanu Kaka himself. Okay,
तो दिस वॉज दी एक्शन दैट मीन्स नानू काका वॉज वेरी मच हैबिचुअल ऑफ स्नफिंग ऑफ स्नफिंग ओके। तो अब क्या था कि बहुत सारे लोग होते हैं ना जैसे कि बहुत शो ऑफ करने के लिए बहुत नेगेटिव चीजें हैं उसका उनका यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल सम पीपल ट्राई टू मेक अ शो ऑफ बाय स्मोकिंग बाय टेकिंग अ नंबर ऑफ सिगरेट्स और देर आर मैनी अदर वेज ऑल्सो जस्ट ओके। तो इस तरीके से पहले के टाइम में लोग काफी ऐसा करते थे एक कुछ इंटॉक्सिकेशन इंटॉक्सिकेटेड स्टफ होता था जो कि छोटे से बॉक्स में रखते थे और उसको बड़े स्टाइल में सूंघते थे। तो ये उनकी नानू काका की आदत थी बीच बीच में जब भी बात करते थे ऐसे स्नफ करते थे ठीक है और उसके बाद बड़े स्टाइल में अंगोछा जो था उसे पोंछते थे ठीक है। तो इस तरीके से अब उन्होंने फिर से ऐसा एक्शन किया और उसके बाद वेलफेयर मिनिस्टर जो है उनकी बात को छेड़ दिया ठीक है। द फिक्स्ड ग्रिन ऑन सोहन लाल फेस वैनिश्ड इज ही अ फ्रेंड ऑफ योर्स नानू काका एडमिटेड नो नो एग्जैक्टली ठीक है। अब क्या हुआ कि वो जो फिक्स्ड ग्रिन थी यानी कि वो जो स्माइल थी सोहन लाल के फेस पर वो अचानक से गायब हो गई जैसे ही उन्होंने वेलफेयर मिनिस्टर का नाम सुना। और फिर नानू काका से वो पूछे उन्होंने पूछा कि क्या वो भी आपके दोस्त हैं। तो नानू काका ने बोला नहीं नहीं एग्जैक्टली वो मेरे दोस्त नहीं है यानी उसके एक्सप्रेशन से सोहन लाल के एक्सप्रेशन से नानू काका जो थे वो समझ गए कि वो शायद उसको ज्यादा पसंद नहीं करता है इसीलिए उन्होंने इस बात को पकड़ लिया और उन्होंने तुरंत बोला नहीं नहीं एग्जैक्टली मैं उनको नहीं जानता मतलब मैं उनको अच्छे से नहीं जानता हूँ। आई एम सो ग्लैड सोहन लाल सैड रिलीव यानी कि बड़े ही चैन की सांस लेते हुए बोले ये तो बहुत खुशी की बात है सो ग्लैड दैट मैन सच इन ग्रेटिट्यूड आई गेव हिम अ टिकट हेल्प हिम अ वेरी हेल्प हिम इन एवरी वे व्हाट डू आई गेट इन रिटर्न। देखो कितना ही रूड इंसान है वो कितना ही क्या है बिल्कुल ही मतलब इनग्रेटिट्यूड इंसान है जो कि किसी का एहसान तक नहीं मानता है ऐसा इंसान जिसको मैंने टिकट दिलाई और मेरे ऊपर ये आदमी सवार हो गया है और देखो उसने उसके बदले में क्या किया है कितना कह मुझे एहसान फरामोश इंसान है। इट टर्नड आउट दैट द मिनिस्टर एंड वो नाना सोहन लाल वंस द बेस्ट ऑफ फ्रेंड्स वर नाउ एट ड्रैगन सॉरी दैट वाज ड्रोन। It turned out that the minister and Nana Sohan Lal, once the best of friends, were now at daggers drawn. Since last year, when the minister had refused to consider a proposal of his daughter to marry Lalaji's son, daggers drawn का meaning क्या होता है? Very close enmity, यानी कि बहुत ही क्या कहना चाहिए गहरी शत्रुता, ठीक है? तो उनकी बातों से पता चला कि मिनिस्टर और लाला सोहन लाल जो है वो कभी बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे लेकिन पिछले एक साल से उनके बीच में बहुत ही कट्टर दुश्मनी हो गई है। और जब से जो मिनिस्टर जो है उन्होंने लाला सोहन लाल के जो बेटे थे उनसे अपनी बेटी का जो शादी का उन्होंने प्रपोजल पहले दिया था उसको उन्होंने मना कर दिया। ही वॉन्ट्स अ प्रिंस सोहन लाल स्नॉर्टेड What is a prince these days for? Confidential, I can tell you that the minister has burnt his boats. I would be surprised if he is given ticket for the next elections. Very surprised. अब यहाँ पर जो सोहन लाल जो है वो भी गुस्से में स्नॉर्टेड यानी गुर्राते हुए क्या बोल रहे हैं He wants a prince. उसने मेरे बेटे के शादी के ऑफर को क्या टुकरा दिया मेरे बेटे को टुकरा दिया कौन चाहिए उसको प्रिंस चाहिए आजकल इन दिनों प्रिंस वगैरह की लोगों की औकात ही क्या है फॉर कॉन्फिडेंशियल मैं तुम्हें एक सीक्रेट बताता हूँ सच बात तो ये है जो मिनिस्टर है उसने अपनी खुद ही बोट चला दी यानी कि उन्होंने अपनी खुद के पैरों पर कुल्हाड़ी मारी है। आई वुड बी सरप्राइज्ड मैं तो सरप्राइज हो जाऊंगा कि अगर वो इसे अगले इलेक्शन में जीत भी गए यानी कि वो इनडायरेक्टली
ये कहना चाहते हैं कि देखता हूं कि अगले इलेक्शन वो कैसे जीतते हैं। He turns my son down. उसने मेरे बेटे की इंसल्ट की and wants a prince. और मेरे बेटे को उद्धार करके नकार करके उसे प्रिंस चाहिए। वाह। And what is even more funny, I am told that so far they haven't even exchanged or spokes. Even the astrologer on both sides haven't come together to decide whether it would be an auspicious match. और सबसे फनी बात क्या है पता है कि सबसे बड़ी बात ये है कि उन लोगों ने अभी तक जन्म पत्री वगैरह तक भी नहीं मिलाई है और इन्होंने अपने अपने एस्ट्रोलॉजर जो है वो भी एक दूसरे से मिलने नहीं गए हैं कि एस्ट्रोलॉजर जो है और कि अभी किसी को भी ये भी नहीं पता कि ऑस्पिशियस मैच भी नहीं है भी या नहीं है, सूटेबल मैच है भी या नहीं, अभी तक वो लोग नहीं जानते हैं। Disgracefully, मानो पापा स्मार्ट डिस्ग्रेसफुली। What prince did you say? Some two penny state for Ninma. बड़े ही शर्म की बात है, बड़े ही शर्म की बात है। मेरे नानक बाबा बोले What prince? वैसे प्रिंस कहाँ के प्रिंस तुमने बताया? ये है कोई पास में ही कोई दो कौड़ी का निंदौर, वहां का कोई प्रिंस है, उसके लिए उसने मेरे बेटे को ठुकरा दिया। We left the house soon after that. Nanu Papa, having again promised that he would write to old HP that very day. As we drove away, both Lalaji and his superior secretary were going to him from the porch. उसके बाद हम लोगों ने सोहन लाल जी का घर छोड़ दिया, यानी वहां से निकले, और नानू पापा ने उनको फिर से प्रॉमिस किया कि आज ही वो एचपी को लेटर लिखेंगे। और जब हम जा रहे थे अपनी गाड़ी निकाल करके, तो हमने नोटिस किया वहीं पोर्च से लाला जी और जो उनके बहुत ही एरोगेंट सुपीरियर सब सुपर सेक्रेटरी, जो अपने आप को बहुत सुपीरियर समझ रहे थे, वो हमको वहीं से बड़े ही झुक झुक करके सलाम कर रहे थे। नानू पापा वॉज स्ट्रेंजली साइलेंट एंड साइलेंट दैट इवनिंग and went to bed soon after dinner. But in the morning, he was chirpy again. Chirpy यानी कि यहाँ पर है energetic. तो नानू पापा बहुत बड़ी ही अजीब बात थी, उस शाम को बिल्कुल शांत रहे और फिर डिनर खा करके, डिनर लेकर के तुरंत ही वो सोने के लिए चले गए। लेकिन सुबह को मैंने नोटिस किया कि अभी वो काफी फुल ऑफ एनर्जी दिखाई दे रहे थे। We are going to minister's house this morning, he announced. Not me, please, uncle, I appeal. और उन्होंने क्या अनाउंस किया? उन्होंने ये अनाउंस किया कि तो उन्होंने अनाउंस किया कि हम इसी सुबह, यानी कि हम अभी अभी, उन्होंने अनाउंस किया कि हम अभी अभी तुरंत ही मिनिस्ट्री मतलब मिनिस्टर जी के घर पर जाते हैं, चल रहे हैं। तो तुरंत ही मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि मामा जी प्लीज मुझे मत बोलिए, मैं नहीं चलूंगा। He inhaled some snuff before he spoke and by that time he seemed to have forgotten what I had said. This car of yours too old, too small. We'll need something much more impressive. You noticed how that secretary treated us coldly at first. If he had gone in a bigger car, he would have been quite different. अब क्या हुआ? इसी बीच में वो कुछ बोलने जा रहे थे, लेकिन उस बोलने से पहले उन्होंने फिर से अपना स्नप लिया और मैंने जो बीच में जो कुछ भी बोला उससे तो भूल ही गए, यानी उन्होंने मेरी बात को अनसुना कर दिया जब मैं कह रहा था कि मैं नहीं चलूंगा। और फिर वो बोलते हैं कि ये जो कार, दिस कार ऑफ योर, ये जो तुम्हारी कार जो है वो कुछ ज्यादा ही पुरानी नहीं है, बहुत छोटी सी है। और तुमने कल नोटिस किया ना, उस सेक्रेटरी पर हम शायद इसलिए ज्यादा इम्प्रेशन नहीं बना पाए क्योंकि उन्होंने बड़ा ही हमको कैजुअली लिया, बड़ा ही कोल्डली लिया। अगर हमारी कार थोड़ी बड़ी होती, अच्छी खासी सी बड़ी सी बढ़िया सी कंपनी में बड़ी बहुत ही अच्छी कंपनी की कार होती तो क्या है, तो बात ही अलग होती।
वॉट अबाउट ए टैक्सी, तो ठीक है टैक्सी करके चले. नॉट ए टैक्सी, अ प्राइवेट कार ड्रिवन बाय बियर्ड शॉफर द बिगेस्ट एंड बेटर. नहीं नहीं कोई टैक्सी वैक्सी नहीं चलेगी, हम एक प्राइवेट कार लेंगे और जिसे कि चलाने वाला जो हो बड़ा ही ब्रेव ड्राइवर है. ब्रेव ड्राइवर हो यानी कि बड़ा ही स्टाइल में चलने वाला ड्राइवर होना चाहिए और ब्रेव भी होना चाहिए, और जितनी बड़ी कार होगी उतना ही अच्छा रहेगा. I remember that an acquaintance of mine had been trying to sell for some months an enormous, stately, outlandish car that would have only been built for a court procession. I told Nanu Baba about it. तब मुझे अचानक से याद आया कि मेरा एक पुराना that an acquaintance of mine, मेरा एक जान पहचान का कोई व्यक्ति था जिसके पास एक बहुत ही बड़ी सी outlandish थी, एक foreign car थी, बहुत ही बढ़िया सी एक फॉरेन कार थी जिसका जो कि मोस्टली क्या है ये जो कोर्ट कचहरी के जो भी प्रोसेस करते थे वहां पर ही उसका काम होता था, यानी एक तरह से कोर्ट कचहरी पे ले जाने के वो काम आती थी और वो उसे शायद बेचना चाहते थे. आई टोल्ड नानू काका अबाउट इट, मैंने नानू काका को इनके बारे उस कार के बारे में बताया. That's it. We'll take it out for a brief trial, he suggested breezily. ब्रीजीली यानी कि कैजुअली यानी कि बहुत ही रिलैक्स्ड मैनर में क्या बोला, तब तो बिल्कुल ठीक है, थोड़ा मुझे उसके बारे में छोटा मोटा ब्रीफ ट्रायल दो, थोड़ी सी बताओ कि कैसी कार है, उसके बाद हम उसको लेने चलेंगे. उन्होंने बड़े ही रिलैक्स्ड मूड में कहा. आई एम श्योर वी कुड, आई सेड, इफ वी लुक्ड लाइक जेन्युइन बायर्स, बट डू वी, दीस मोटर कार टाउट्स कैन स्मेल रिच मैन अ माइल ऑफ. तो उस पर मैंने रिप्लाई कहा कि हाँ श्योर मैं ले चलता आपको, लेकिन आपको पता नहीं है ये जो मोटर कार के टाउट्स टाउट्स वही एजेंट ये हमने फर्स्ट चैप्टर में वो पढ़ा था इंडियन सिविलाइजेशन कल्चर में पढ़ा था ना टाउट के एजेंट जो होते हैं, तो ये जो मोटर कार टाउट्स एजेंट्स होते हैं ये दूर से ही पहचान लेते हैं, जो अमीर लोग होते हैं जो जेन्युइन बायर्स होते हैं उनको दूर से ही पहचान लेते हैं. तो आपको लगता है कि वो लोग हमको वो जो गाड़ी है वो देंगे. यू लीव दैट टू मी, नानू काका सैड, यू जस्ट लीव द डिटेल्स टू मी, तुम ये सब चीजें मेरे ऊपर छोड़ दो, ये सारी डिटेल मेरे ऊपर छोड़ दो. एंड वॉट अबाउट दिस लिवियर्ड शॉपर, आई आस्क्ड, पर ये जो लिबियड यानी जो आपका इतना बहादुर ड्राइवर है वो कहाँ से आएगा. यू ऑफ कोर्स, नानू काका सेड ब्लैंडली, अब फिर से बड़े ही रिलैक्स्ड मूड में वो क्या बोल रहे हैं कि और कौन होगा, तुम होगे और कौन होगा, यानी कि ड्राइवर जो है कोई और नहीं बनेगा, वो तुम ही बनोगे. He took out his checkbook and wrote a check for 1,000 rupees. He folded it neatly. And put it into the inner pocket of an old coat of his. Now call your dhobi, he told me. उसके बाद उनके दिमाग में जाने क्या चल रहा था, उन्होंने अपनी पुरानी चेकबुक निकाली, उसके उस पर 1,000 rupees लिखे, उसके बाद उसको फोल्ड किया और जो उनके कोट की इनर पॉकेट उसमें रख दिया, और फिर मुझे बोले चलो ठीक है अब जरा अपने धोबी को आवाज दिखाओ, अपने धोबी को बुलाओ. I called the dhobi and uncle gave him the coat and took him outside and had a talk with him. Then we drove over to the Sikka auto dealers and Nanu Kaka asked if he could try out the car we had in mind. उसके बाद मैंने धोबी को बुलाया, अंकल ने उसको कोट घुमाया और उसके बाद वो धोबी को बाहर ले गए और उनको कुछ बोला. उसके बाद देन वी drove आउट टू द सिक्का, उसके बाद हम लोग सिक्का ऑटो डीलर पर पहुंचे. नानू काका ने उनसे पूछा कि अगर आपको पुराना लगे तो क्या हम कार को ट्राई करने के लिए ले जा सकते हैं कुछ देर के लिए. वी हैड बियरली गॉट टॉकिंग
To the manager, when the dhobi rushed into shop, holding Nanupaka's old coat in one hand and brandishing the check with the other. "Oh, there you are," he panted. "Look what you had left in this coat of." Yani, kya hua? Brandishing yani ki it is a kind of, we can say, gesture of waving hand. तो अभी मैनेजर से हम ठीक ठाक से बात कर ही नहीं पाए थे कि अचानक से वहां पर धोबी आ जाता है और दूर से ही शॉप के बाहर नानू काका को इशारा करने लगता है। एक हाथ में उसकी कोट था और दूसरे हाथ में क्या था, चेक था, ब्रैंडिशिंग चेक, यानी कि उसके हाथ में चेक था और उसको हिलाते हुए उसको दिखा रहा था दूर से ही। और फिर बोला, ओ देयर यू आर ही पैंटेड, लुक व्हाट यू हैड लेफ्ट इन द इन दिस कोट ऑफ योर्स। ही पैंटेड, पैंटेड मीन्स होता है जैसे कि पफ ऑफ, यानी कि हाफते हुए, घबराते हुए, हाफते हुए। वो जो धोबी था वो मेरे नानू काका को क्या बोल रहा था कि अच्छा तो आप लोग यहाँ पर हैं, देखिए देखिए आपने कोर्ट पे क्या छोड़ दिया था। नानू काका हेल्ड आउट द चेक एट द आर्म लेंथ एंड क्लक्ड हिज टंग सेवरल टाइम्स। हाउ केयरलेस ऑफ मी, ही सेड, आई एम ऑलवेज डूइंग दिस सॉर्ट ऑफ थिंग, बियरर चेक टू, एनीवन कुड हैव कैश्ड इट हियर माय गुड man, he said to the dhobi, here is a reward for you, there is nothing like honesty, and he gave him a 2 rupee note and a pat on the back। और उसके बाद नानू काका जो थे उन्होंने वो जो चेक है उसको हाथ में लिया और फिर से अपनी टंग को क्लक करने लगे जैसे वो आवाजें करते थे। उसके बाद कहने लगे कि मैं कितना केयरलेस इंसान हूँ, ये और वो भी देखो, ये बेरर चेक है, इसे तो कोई भी कैश करवा सकता था, ये धोबी इंसान जो है वो कितना अच्छा है, कितना ऑनेस्ट है, इसको तो इनाम मिलना चाहिए। और उसके बाद एज अ रिवॉर्ड उन्होंने धोबी को क्या है 2 रुपीज दिए और उसकी पीठ भी थपथपाई। अब ये बहुत पुरानी बात है, उस समय 1000 का चेक था तो मतलब 1000 भी बहुत बहुत ज्यादा पैसा होता था उस समय और 2 रुपये भी बहुत बड़ा अमाउंट होता था एज अ प्राइस। तो उसको खुशी खुशी 2 रुपये देते हैं और उसको बोलते हैं कि देखो तुम्हारा धोबी कितना ईमानदार है। तो अब यहाँ पर एग्जैक्टली हो गया रहा है, ही इज एक्चुअली ट्राइंग टू शो ऑफ बिफोर द मैनेजर that he actually is the author and he himself belong to a very well-to-do family. They are a very good people and very rich people. They genuinely wish to buy a car. So that is why they were enacting all this drama. After this demonstration of wealth, it was quite easy about the car. I drove wearing my white coat and the orange turban, and Nanu Kaka sat regally at the back, looking every inch what he was supposed to be, a hereditary pundit from a princely state. तो इस सारे डेमोन्स्ट्रेशन के बाद, डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ वेल्थ यानी कि ये सब ड्रामा करके कि हम ये शो ऑफ करके कि देखो हम कितने वेल्थी हैं, इसके बाद ये जो हमको कार मिलना बहुत ही आसान हो गया। उसके बाद मैं जोधपुरी कुर्ता पहन करके, कोट पहन करके सॉरी, और ऑरेंज टर्बन लगा करके कार को लेकर के चल दिया। और मेरे नानू काका थे भी गली बड़े ही रॉयली, लीगली का मतलब क्या होता है, रॉयल, यानी कि बड़े ही रॉयल लुक के साथ बड़े पीछे बैठ गए और लुकिंग एवरी इंच व्हाट ही वाज सपोज्ड टू बी, यानी कि ऊपर से नीचे तक वो बिल्कुल जैसे वो लगना चाहते थे, बड़े ही अच्छे तरीके से वो दिखाई दे रहे थे। और एक्चुअली वो क्या बने थे, अ हेरिडिटरी पंडित फ्रॉम अ प्रिंसली स्टेट। उन्होंने अपना जो भी रूप बनाया कैसा बनाया था, एक यानी वो जो प्रिंसली स्टेट, कौन सा प्रिंसली स्टेट, निन्नौर, ठीक है, निन्नौर के प्रिंसली स्टेट जो है उसके जैसे कि वो कोई बहुत ही बड़े रॉयल से एस्ट्रोलॉजर हो,
इस तरीके का उन्होंने रूप बनाया। वी ड्रोव टू द मिनिस्टर्स हाउस एंड द सर्वेंट्स एंड द सेक्रेटरी फर्स्ट अराउंड। नानू काका हु रिफ्यूज टू स्टे हिज बिजनेस बट मेयरली कॉल्ड फॉर द विजिटर्स। Now what happens actually why he has been appeared as the astrologer of Pandit earlier as Sohan Lal informed him ki un logo ne minister ne jiske bete se shaadi ki baat pakki ki hai apne bete ki wo kya hai ek prince hai aur na ninor ke koi prince hai na koi raja hai unke bete hain ठीक है उनसे शादी पक्की की है लेकिन उन लोगों ने क्या है अभी तक वो हॉरोस्कोप वगैरह भी नहीं मिलाया है जन्म पत्री वगैरह कुछ मिला ही नहीं है तो वहीं से उनको वो आइडिया आया और वो अब क्या है उन्होंने उन्हीं का भेष बना दिया है और वहां पर वो मिलने गए हैं वहां पर मिनिस्टर के घर गए हैं और सीधे मिनिस्टर के घर गए उनके जो सर्वेंट्स वगैरह थे फर्स्ट अराउंड नानू काका यानी उससे बार बार पूछ रहे थे कि आप कौन हो किस वजह से आए हो लेकिन उन्होंने किसी को भी कुछ भी कहने से मना कर दिया और चुपचाप से गए और बिजनेस अपने काम किस काम से आए बताने से मना कर दिया और उन्होंने सिर्फ ये बोला कि विजिटर की बुक लेकर के आओ। आई हैव जस्ट कम टू मेक अ फॉर्मल कॉल ही अनाउंस्ड मैं एक छोटी सी मुलाकात के लिए I have no wish to disturb the minister. मुझे मिनिस्टर से कोई disturb नहीं करना है इसलिए मुझे डायरेक्टली अभी नहीं मिलना है। It is just a formality that we in the old princely states still observe. His Highness is a great stickler of sorry for these courtesies. They brought the visitors book and I watched Nanu Papa in admiration as he wrote his name with The flourish and added hereditary astrologer to the Maharaja of Ninnor. At the end, he gave his Delhi address, my address. और जैसा कि नानू काका जो है वो क्या बोल रहे थे कि मैं यहाँ पर किसी को डिस्टर्ब करने नहीं आया हूँ और मेरे जो हाइनेस हैं, his highness is a great stickler for these courtesies, यानी कि ये जो कर्टिसीज यानी कि आप बगर जो है इसका मीनिंग होता है स्टिकलर का परफेक्शनिस्ट। परफेक्शनिस्ट यहाँ पर कहने का मतलब है कि लोगों का कैसे ध्यान रखा जाता है यानी कि वो बहुत ही एक रॉयल पर्सनैलिटी है लोगों का कैसे ध्यान रखा जाता है किस तरीके से उनको बिन बात के डिस्टर्ब नहीं किया जाता है ये सारी चीजों में वो बहुत ही क्या है स्ट्रिक्ट है और उन्होंने उसके बाद वो बाकी जो लोग थे वो विजिटर की बुक लेकर के आए। नानू काका ने मेरे बड़े ही स्टाइल में बड़े ही रॉयल तरीके से वहां पर नाम लिखा हेरिडिटरी एस्ट्रोलॉजर और टू द महाराजा ऑफ निन्नौर। निन्नौर के वो एस्ट्रोलॉजर हेरिडिटरी उनके जो वंशज एस्ट्रोलॉजर है बड़े ही सम्मान्य एस्ट्रोलॉजर है और एंड में उन्होंने दिल्ली की एड्रेस दी जो कि मेरी एड्रेस थी। Without another word, and as though he were in a tearing hurry, he got into the car and said loudly, take me to the Maharaja Sutappa. Take me to the Maharaja Sutappa Palace, Sutappa's Palace. I have to return all those horoscopes. And trusted to me. As the car turned out of the gate, I glanced backward and saw a huge dark Haddar clad figure peering at us from an upper story window. We had just finished tea and we were trying to house break the new kitchen which had just made a puddle on the floor when the car with the white triangle stopped in front of the house. Nanu Kaka went out with folded hands to see the welfare minister who had come to see him. उसके बाद नानू काका ने जो थे उन्होंने बड़े ही स्टाइल में क्या बोला चलो हम मुझको महाराजा सतक्का के पैलेस में ले चलो
और क्योंकि मुझे ये सारे हॉर्सकोप ये जो है सारे के सारे जन्म पत्रियां हैं जो उन्होंने इतने विश्वास से मुझे भेजी थी, इन सबको लौटाना है। उसके बाद हम जब गेट से बाहर कार निकाल रहे थे तो हमने देखा कि ऊपर कोई पर्सन जो है जो कि खद्दर के कपड़े में खद्दर की ड्रेस पहने हुआ था, वो हम उपीरिंग यानी कि ऊपर की जो खोपड़ी थी उसे झांक झांक कर उस पर्सन को देख रहा था। उसके बाद हम घर लौट आए और हमने अपनी चाय वगैरह भी फिनिश की थी और जो किटन था हमारा उसने यानी फ्लोर पर कुछ फैला वैला दिया था है ना, डिस्टरबेंस किया हुआ था यानी जो किटन है वो डिस्टर्ब कर रहा था। और इसी बीच में अचानक से हमने क्या सुना कि वहां पर वैन द कार एक व्हाइट कलर की चमचमाती हुई कार वहां पर आकर के रुकी मेरे घर के जस्ट सामने। और नानू काका जो थे वो अपने हाथ जोड़ करके वेलफेयर मिनिस्टर जो थे उनके आगे मतलब उनको उसे मिलने पहुंच गए। नानू काका लेफ्ट यस्टरडे हिज मिशन अकम्प्लिश्ड, आई नेवर फाउंड आउट वॉट इट वॉज दैट ही वॉन्टेड टू सी द मिनिस्टर अबाउट, ऑल्सो आई वॉन्डर वॉट इज गोइंग टू हैपन वेन द मिनिस्टर डिस्कवर्स दैट माई अंकल हैड हेल्पिंग विद इन 100 miles ऑफ अ प्लेस कॉल्ड मिन्नौर, ऑल्दो आई एम नॉट कन्विंस्ड दैट नानू काका विल डील विद द सिचुएशन विदाउट अलाउइंग अ सिंगल फोल्ड ऑफ हिज अंगोछा टू फॉल ऑफ प्लेस, ओनली व्हेन इट हैपेंस आई वांट टू समवेयर फार आउट ऑफ रेंज। और उसके बाद क्या हुआ, नानू काका ने जो कल अपना मिशन अधूरा छोड़ा था उसको आखिर उन्होंने पूरा कर ही लिया। आई नेवर फाउंड आउट, मुझे आज तक समझ में नहीं आया कि एक्चुअली में वो मिनिस्टर से मिलना क्यों जाते थे, उनसे मुलाकात करने क्यों आए थे। लेकिन मैं बस एक ही बात इमेजिन कर रहा था कि मिनिस्टर जो है अगर उनको सच में पता चल गया कि मेरे मामा जी जो है वो निन्नौर के एस्ट्रोलॉजर तो क्या है, उन्होंने तो निन्नौर को दूर दूर तक देखा तक नहीं है। और आई एम नाउ कन्विंस्ड, लेकिन एक बात जो है उससे मैं पूरी तरीके से कन्विंस्ड था कि नानू काका जो है उसका भी कोई ना कोई सोल्यूशन जरूर निकाल ही लेंगे। लेकिन ओनली व्हेन इट हैपेंस आई वांट टू समवेयर फार आउट ऑफ रेंज, लेकिन ये जब भी कभी होगा यानी कि जब भी कभी मिनिस्टर को ये पता चला कि ये जो एस्ट्रोलॉजर है वो सच में एस्ट्रोलॉजर नहीं है तो क्या होगा, सबके ऊपर आफत आएगी। तो मुझे लगता है उस वक्त उस पल मुझे तो यहाँ से अपने घर से दूर कहीं चले जाना होगा, मुझे भाग जाना होगा, नहीं तो मेरे ऊपर बहुत बड़ी मुसीबत आ सकती है। ओके, सो इन दिस वे फाइनली नानू काका ऑफ द ऑथर manages to meet the minister, and as he had sworn that he will meet within 2 days with the minister, he accomplished his promise that he somewhere made with himself. Okay, और anyhow अपनी बातें बना करके स्टोरी कुकअप करके वो आखिर अपनी बात को पूरा कर ही लेते हैं। So this is the end of the story, a pinch of स्नफ। ओके, तो अ पिंच ऑफ स्नफ यानी अ पिंच ऑफ स्नफ टाइटल इसी वजह से है क्योंकि वो बार बार स्नफ करते थे, ठीक है, और इसी वजह से वो जो पर्सन है यानी प्रोटैगनिस्ट ऑफ द स्टोरी जो है उसको उसकी वो हैबिट थी, इस वजह से उसको उस टाइटल को कनेक्ट किया गया है। ओके, दैट इज वाई द टाइटल ऑफ द स्टोरी हैज बीन गिफ्ट बाय द ऑथर दिस वन ओनली ऑफ रेनबो। Thank you. Happy learning.